माँ, मुझे भूख लगी है। तुम कहाँ गई थी? तुम्हारे लिए खाना लेने गई थी। माँ, हमें डर लगता है जब तुम दूर चली जाती हो। डरना मत, मैं हमेशा तुम्हारे पास लौट कर आती हूँ। माँ, तुम हमें इतना प्यार क्यों करती हो? चिदिया, तुम मेरे बच्चे हो, इसलिए मैं तुमसे इतना प्यार करती हूँ। हम भी बड़ा होके तुम्हारे जैसा स्ट्रॉन्ग बनेंगे। बस एक बात याद रखना, हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस।